इंदौर में एक महिला की गलती से जहरीला पदार्थ पीने से मौत हो गई। दरअसल इंदौर के तुकोगंज थाना क्षेत्र की पंचम की फील्ड में रहने वाली 45 वर्षीय महिला पुष्पा बाई को कल देर रात खांसी होने के चलते अंधेरा होने के कारण खांसी की दवाई समझकर जहरीला पदार्थ पी लिया। इससे उसकी तबीयत बिगड़ी और परिजन उसे अस्पताल लेकर पहुंचे, जहां इलाज के दौरान महिला की मौत हो गई। पुलिस ने मर्ग कायम कर शव को पोस्टमार्टम के लिए मर्चुरी भेजा है और मामला दर्ज किया है। हाँ, तुकोगंज थाना पे पुष्पा बाई की कल मृत्यु की सूचना आई थी, तो तुकोगंज थाना पे मर्ग कायम करा। उसमें पॉइजन पी लिया उन्होंने, ऐसा परिजनों का कहना है कि पॉइजन पी लिया उन्होंने गलती से। कहाँ की रहने वाली थी ये गोमा की फील्ड। क्या उम्र थी इनकी? इनकी उम्र लगभग कितनी है? क्या 45 है। घरेलू महिला ही थी, घर का ही काम करती थी वो। पूछताछ में यही बताया है कि अभी जैसे कुछ खांसी वगैरह आ रही थी, तो नाइट थी, रात में लाइट बंद थी, तो अंधेरे में मतलब गलती से पॉइजन पी लिया। उनको खांसी वगैरह की दवाई पीना थी, ऐसा परिजन का कहना है। अभी जांच और चल रही है, इसमें जो भी आएगा फिर कार्रवाई।